everyone, it's me Priyanka. Welcome to my channel. In today's video I am going to share with you guys monsoon pamper routine. Yes guys, because इस टाइम पर हमारे हेयर, हमारी बॉडी प्लस हमारी स्किन भी प्रॉब्लम दे सकते हैं. सो दैट्स वाई आज की वीडियो रिलेटेड टू योर स्किन, हेयर, बॉडी, योर नेल्स एंड योर फुट एरिया ऑल्सो. सो गाइस लेट्स गेट स्टार्टेड द वीडियो. सो गाइस स्टेप 1 इज़ हेयर स्पा. तो मानसून सीज़न में हमारी हेयर्स काफ़ी फ्रिजी हो जाते हैं जिसके वजह से इचिंग होने लगता है. तो इसके लिए आप एलोवेरा जेल या तो एलोवेरा प्लांट ले लीजिए. इसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए देन और उसके जेल को निकालें. साथ ही इसमें ऐड करिए नीम पाउडर या तो लीव्स भी आप ऐड कर सकते हैं. देन इसमें ऐड करें ऑयल और ये हो गया एक हेयर मास्क. तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और ज़रूर से बालों की टिप्स तक मास्क को लगाए. इसे करीब आधे घंटे तक लगे रहने दें और फिर माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लीजिए. इससे ना सिर्फ फ्रिजीनेस दूर होगी, साथ ही स्कैल्प की सारी प्रॉब्लम्स भी दूर हो जाएगी. सेकेंड स्टेप इज़ DIY बॉडी उपटन. तो बॉडी उपटन बनाने के लिए हमें लेना है बेसन 2 टेबलस्पून, देन ऑरेंज पील पाउडर 2 टेबलस्पून लेना है, पिंच ऑफ टर्मरिक ऐड करना है एंड लास्टली वाटर से उसे मिक्स कर लेना है. देन इस बॉडी उपटन को मैं जेंटली अपनी बॉडी में अप्लाई करने वाली हूँ और ये बॉडी उपटन प्लस बॉडी स्क्रब दोनों का काम करने वाला है, तभी हम इसे बॉडी उपटन कहते हैं. मैंने इसमें बेसन ऐड किया है एंड ऑल वी नो कि ये एक नेचुरल एक्सफोलिएटर की तरह काम करता है. अगर आपकी स्किन डल और टैनिंग हो गई है बहुत ही ज़्यादा तो ये बहुत अच्छे से रिमूव करता है इसको. और ऑरेंज पील पाउडर आपके बॉडी में जितने भी बॉडी स्कार्स और डार्क स्पॉट होते हैं ये उससे भी रिमूव करता है और जिससे बॉडी लाइटन अप भी होंगे. एंड टर्मरिक आपके बॉडी में एक अलग सा ही ग्लो ऐड करेगा. थर्ड स्टेप इज़ DIY फेस क्लींजिंग. सो DIY फेस क्लींजिंग बनाने के लिए आपको एक बॉल में हाफ टेबल स्पून सैंडलवुड पाउडर देन हाफ टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी ऐड करना है एंड लास्ट और इम्पॉर्टेंट हमें ऐड करना है हाफ टेबल स्पून नीम पाउडर. इससे मिक्स कर लेना है और वाटर से एक ठीक कंसिस्टेंसी का पैक बना लेना है. देन इस फेस पैक को आपको जेंटली अप्लाई कर लेना है पूरे फेस में, बिकॉज इस मानसून सीजन में हमारी स्किन ऑयली भी लगती है प्लस खिंची भी लगती है. तो दैट्स वाई मैंने इसमें मुल्तानी मिट्टी यूज़ किया है बिकॉज इससे हमारी स्किन में जो एक्स्ट्रा सीबम ऑयल प्रोडक्शन होता है प्लस डर्ट एंड पॉल्यूशन होता है वो रिमूव करता है. साथ ही आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने में हेल्प करता है. एंड सैंडलवुड पाउडर साथ ही आपके फेस में एक मॉइस्चराइजर और सॉफ्टनेस का काम करेगा और फेस बिल्कुल भी ड्राई नहीं होंगी इन दिस मानसून सीजन. एंड लास्टली नीम पाउडर एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है जिससे पिंपल की प्रॉब्लम हमारी स्किन पर काम होना स्टार्ट हो जाता है इन दिस सीजन. देन मैं इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दूँगी. फोर्थ इज़ DIY लिप स्क्रब. लिप स्क्रब प्रिपेयर करने के लिए आपको शुगर लेना है 1 टेबल स्पून, देन हाफ टेबल स्पून लेमन जूस लेना है. इसके जगह आप हनी भी ले सकते हैं इनकेस आपको सूट नहीं करता है. तो फिर इस लिप स्क्रब को मैं अपने लिप्स में अप्लाई करूँगी जेंटली 1 मिनट तक स्क्रब करने वाली हूँ. सो मानसून सीज़न में हमारी लिप्स बहुत ही ज़्यादा डार्क एंड ड्राई होने लगते हैं. सो इसके लिए ये शुगर स्क्रब हेल्प करने वाला है एंड जो भी डैमेज हो गया है आपके लिप्स के उसे भी ये बहुत अच्छे से हेल्प करेगा. एंड साथ ही लेमन जूस में नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो लिप्स के कलर को लाइटन अप करने में और साथ ही सॉफ्ट रखेगा. फिफ्थ इज़ DIY फुट पेडिक्योर. मानसून सीज़न में हमें बहुत लोगों की क्रैक हील की प्रॉब्लम देखा जा सकता है. तो सबसे पहले आपको अपने नेल्स को कट कर लेना है विद द हेल्प ऑफ नेल कटर, बिकॉज मानसून सीजन
डर्ट हमारी नेल्स में ना जमे, इसके लिए कट करना ज़रूरी है। हम अपने फुट एरिया को भी स्क्रब करेंगे अच्छे से। जो हमने उपटन बनाया है ऑलरेडी, तो उसे ही 2 मिनट तक अच्छे से एक्सफोलिएट कर लेना है, सो डैट कि ये जो भी डेड स्केल्स है जितना भी वो रिमूव हो सके। एंड उसे फुट एरिया में अच्छे से अप्लाई कर लेना है। इससे फुट में जो टैनिंग होती है वो फिर साथ ही रिमूव हो जाएगा। उसके बाद इसे वॉश कर लेना है विद द हेल्प ऑफ वाटर। देन इसे पैड ड्राई कर लेना है और कोई भी बॉडी लोशन या तो फुट क्रीम यूज़ कर लीजिए एंड यू कैन सी द डिफरेंस। 6th इज स्किन केयर रूटीन। तो फर्स्टली मैं अपने फेस को अच्छे से टोन करने वाली हूँ विद द हेल्प ऑफ रोज़ वाटर एंड देन उसके बाद एलोवेरा जेल यूज़ करूँगी। अच्छे से अप्लाई करने के बाद मैं लास्टली अप्लाई करूँगी ऑब्वियसली लिप बाम। 7 नंबर इज़ हेयर शाइन एंड ग्लॉस। तो हेयर सीरम के लिए मैं ज़्यादातर एलोवेरा जेल ही यूज़ करती हूँ अपने हेयर्स लेंथ पे। तो आपको थोड़ा सा ही जेल अमाउंट लेना है। देन मैं इसे मसाज करते हुए लगाऊंगी। इससे मेरे हेयर्स डिटेंगल एंड सॉफ्ट भी हो जाता है। 8th एंड लास्ट स्टेप इज़ बॉडी स्मेल्स गुड। सो लास्टली मैं यूज़ करूँगी ऑब्वियसली फ्रेगरेंस। तो मैं यूज़ करने वाली हूँ यार्डले डिओड्रेंट बॉडी स्प्रे, बिकॉज़ इस सीज़न में परफ्यूम यूज़ करना अच्छा बिल्कुल भी नहीं है, तो डिओ यूज़ कर सकते हैं इसके जगह। सो होपफुली आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो। अगर लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना एंड share with your friends guys, and bye bye guys, thanks for watching।